ये आज अपने पास Hyundai i10 ग्रैंड आई हुई है। इसमें कस्टमर का कंप्लेंट है कि पुश बटन से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। ये देख सकते हैं, पुश बटन से ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। ये अभी मैं क्लच भी दबा रखा हूँ और ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही पुश बटन से, जो कि स्टार्ट होनी चाहिए स्टार्ट नहीं हो रही। और डायरेक्ट स्टार्ट कर रहे तो स्टार्ट हो जाती है। और ये ऑटोमेटिक है तो आधा धक्के से भी स्टार्ट करते हैं मैनुअल वाली में तो वो स्टार्ट हो जाती है। तो इसके SMK में प्रॉब्लम है, स्मार्ट की मॉड्यूल BSK3। तो अभी मैं इसका BSK3 ये देख सकते हैं, ये टेबल पे ले आया हूँ खोल के और इसमें चेक किया हूँ तो मेरे को प्रॉब्लम भी मिली है BSK3 में। तो अभी मैं ये SMK रिपेयर करूँगा, फिर रिपेयर करके आपको चेक करवाता हूँ। तो ये देख सकते हैं इसके ये सेक्शन में प्रॉब्लम है और अभी मैं रिपेयर कर रहा हूँ और रिपेयर करके फिर आपको गाड़ी पे लगा के चेक करवाता हूँ प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। ये BSK3 तो ये देख सकते हैं अभी मैं गाड़ी में लगा दिया हूँ और गाड़ी स्टार्ट कर रहे हैं। तो देख सकते हैं ये गाड़ी में गाड़ी स्टार्ट, आज सूरज प्रॉपर रेस वगैरह सब कुछ हो रही है और पुश बटन से सक्सेसफुल स्टार्ट हो रही है। पहले पुश बटन दबाने पे स्टार्ट नहीं हो रही थी, डायरेक्ट सेल्फ मारने पे स्टार्ट हो रही थी, जो कि अभी पुश बटन से स्टार्ट हो रही है। तो ये SMK की प्रॉब्लम थी, सक्सेसफुल रिपेयर हो गया। ये देख सकते हैं यहाँ मैं अभी लगा रखा हूँ SMK, ऐसी प्रॉपर फिटिंग कर दूंगा फिर कस्टमर को दे दूंगा। तो अगर आप किसी भाई को भी ऐसी प्रॉब्लम आए आपकी कार में कोई सा भी इलेक्ट्रॉनिक्स मॉड्यूल, तो आप मेरे दिए गए नंबर पे मेरे से